12 HP का 2 कंप्रेसर न्यू रिप्लेस हुआ है। बेरिंग लगाने जा रहे हैं। लो लाइट ऑन, पकड़। कहाँ ले गया ना? ऑक्सीजन टाइट है, मुखा तो निकल नहीं आ रहा। बस चोरी टाइट हो। वो नहीं होने पहले में चेक ऐसे प्लास दो यार, प्लास दो। छोड़ो गर्म अंदर जाने दो। हाँ हाँ बस लगाओ। इस साइड, लेफ्ट साइड और फिर मारो थोड़ा सा। उधर से देखे तो उधर हो गया है। ये वाला टाका मार दो, इधर वाला राइट साइड। हाँ हाँ हो गया। हाँ ठीक है ना। ये वाला बताइएगा, बताइए। अभी गरम, अभी धीरे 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 बस रहने दीजिए। कितने पर रहने दीजिए? पीछे चेक करना। देखिए हो गया ना। और आगे से भरो। हाँ हो गया। थोड़ा इस तरफ उल्टे हाथ की तरफ, अपने उल्टे हाथ की तरफ। ये हो गया। इस तरफ माल भर दो। कंप्रेसर से चिपका के, जो कंप्रेसर की तरह। हाँ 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 बस ठीक है। एक मिनट, राइट साइड से माल भर दो ना, इधर राइट साइड से। हाँ हल्का दबाइए। हाँ ठीक है ठीक है ठीक है। और ऊपर हल्का सा। हाँ बस बस, देख रहे हो गया पीछे। हाँ पीछे हो रहा। ठीक है। देखो सेंसर ना जला, कुछ फ्लक्स ले लेना। हीट होना। बस बस बस। उधर कुछ तो जाएगा तो बताइएगा। ठीक है ठीक है। और माल भर दो बीच में सामने। अभी पीछे हुआ नहीं है। हाँ हाँ और टाका मार दो। हो गया। पीछे मारना है ना।